बहुत समय पहले की बात है। एक हरे भरे जंगल में कई जानवर शांति से रहते थे। जंगल का राजा, एक शक्तिशाली हाथी जिसका नाम गजराज था, अपने प्रजा को बहुत प्यार करता था। एक दिन जंगल में एक भयंकर सूखा पड़ गया। नदियां सूख गईं और घास पत्तियां मुरझा गईं। जानवरों के लिए भोजन और पानी की कमी होने लगी। वे डरे हुए थे। गजराज ने सभी जानवरों की एक सभा बुलाई। हिरण ने कहा, महाराज, पानी तो दूर की बात है, अब तो खाने के लिए हरी पत्तियां भी नहीं बची हैं। खरगोश बोला, हमारा परिवार भूख से बेहाल है। गजराज गंभीर हो गया और बोला, भाइयों और बहनों, इस विपत्ति का सामना हमें मिलकर करना होगा। मुझे याद है कि जंगल के उत्तरी छोर पर एक छिपा हुआ तालाब है जो अक्सर सूखे में भी बचा रहता है, लेकिन वहां तक जाने का रास्ता एक ऊंची चट्टान से होकर गुजरता है और उस रास्ते पर एक खतरनाक शेर रहता है। शेर का नाम सुनते ही सभी जानवर सहम गए। तभी एक छोटा सा बंदर जिसका नाम चीकू था आगे आया। चीकू बहुत चंचल और फुर्तीला था। चीकू ने कहा, महाराज, मैं जानता हूं कि शेर बहुत ताकतवर है, लेकिन हम सब मिलकर उसे चकमा दे सकते हैं। चीकू ने अपनी योजना बताई। सभी बंदर शोर मचाकर और शाखाओं को हिलाकर शेर का ध्यान भटकाएंगे। गजराज और अन्य हाथी चट्टान के पास खड़े होकर अपनी ताकत दिखाएंगे ताकि शेर डरे। छोटे जानवरों की तेजी, हिरण, खरगोश और अन्य छोटे जानवर जल्दी से चट्टान पार करके तालाब तक पहुंचेंगे और खबर लाएंगे। पहले तो कुछ जानवर हिचकिचाए, लेकिन गजराज ने उन्हें प्रेरित किया। उन्होंने कहा, याद रखो, हमारी असली ताकत हमारी एकता है। अगले दिन सुबह उन्होंने योजना पर काम शुरू किया। जैसे ही वे चट्टान के पास पहुंचे, शेर दहाड़ता हुआ बाहर आया। तभी चीकू और उसके साथियों ने आसपास के पेड़ों पर कूदना शुरू कर दिया, जोर जोर से चिल्लाते हुए। गजराज और बाकी हाथी अपनी सूंड ऊपर उठाकर जमीन पर पैर पटकने लगे। उनकी ये संयुक्त गर्जना सुनकर शेर एक पल के लिए घबरा गया। शेर थोड़ा विचलित हुआ। चीकू और उसके दल ने शोर इतना बढ़ा दिया कि शेर को समझ नहीं आया कि पहले किस पर हमला करे। इस छोटे से मौके का फायदा उठाकर तेज दौड़ने वाले हिरन और खरगोश का दल फुर्ती से चट्टान के पार निकल गया। कुछ ही देर बाद खुशी से चिल्लाते हुए खरगोश वापस आया और बोला, महाराज, तालाब भरा हुआ है, पानी ही पानी है। शेर अब अकेला पड़ गया था और जंगल के जानवरों की संयुक्त शक्ति देखकर वह डर